तुमने कभी न कभी ये बात नोटिस जरूर की होगी कि जब कोई हमारे सामने जम्हाई लेता है तो हमें भी ऑटोमेटिकली जम्हाई आ जाती है। पर सवाल उठता है कि आखिर हम लोग ऐसा करते क्यों हैं? क्या इसके पीछे कोई साइकोलॉजिकल रीजन है? अगर है तो आइए इसके पीछे का हम लोग साइंस समझते हैं। देखो, साइंस कहता है जम्हाई सिर्फ एक ऑक्सीजन लेने का तरीका नहीं बल्कि अपने दिमाग को कूल डाउन और अलर्ट बनाए रखने का एक नेचुरल प्रोसेस भी है। और जब तुम किसी को जम्हाई करते हुए देखते हो तो तुम्हारा ब्रेन एम्पैथी के थ्रू रिएक्ट करता है, इसलिए उस टाइम तुम्हें भी जम्हाई आ जाता है। मतलब यह एक तरह से सोशल बॉन्डिंग का सिग्नल है। और बाकी इस वीडियो से तुम कुछ भी नया सीखोगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।